स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप से भी अच्छे हो गए। जो यो एक भाई कुंटा कर दो काम। पानी होगा फुल टायर में। खड़िया रहने दे, गिर क्या था वो? खड़िया रहने देना जो ना गिर दो तो कुंटा बजाइए। कुंटा दूर खड़िया। एक तो कुंटा तोड़ दियो भाई। लो भाई मुर्गाड़ उतार दिया। अब यहाँ से पैसे उतार के इसके 5210 पे चढ़ जाएगा यू पाइप। लो भाई देखो दोनों मुर्गाड़ उतार दिए और रखे हैं और यू पाइप ढीला करने लग रहे। यू पाइप ढीला करके यू पाइप उतार देंगे। लो भाई टंकी उतार दिया, यू पाइप उतार के और रख दिया। देखो 5210 पे चढ़ जाएगा। अब यो 50-39 की लुक देखो। अब कर दिया कति खाली। अब इसका ये टायर डाल देंगे और जो वहाँ सपेसर थे वहाँ इसमें डाल कर और इसमें डाल देंगे 18 के टायर। देखो जो सारा सामान था सारा 5210 पे चढ़ा देंगे। और जो यू पाइप था पूरा जंगी यू पाइप बनवा रखा भाई। ओरिजिनल यू पाइप है। इसको न्यू 5210 पे लगा देंगे। इसके मुर्गाड़ उतार देंगे। मुर्गाडों के नीचे सपेस्तर आएंगे, वह सपेस्तर इस पे लगा देंगे और उसको ऐसे कि ऐसे फिट कर देंगे। देखो 50-39 किलो की देखो। लो भाई दोनों मुर्गाड़ उतार दिए और परला भी है उसके नट जो है निकाल दिए। इसको उतार कर रख देंगे साइड। लो भाई दोनों टायर नए के गाल दिया सीट के और जो 18 के थे मैं निकाल दिया। मैं इसके आगे इसको कुछ कर दिया। बोल्ट टायर के और जो उसमें है उसमें 700 डाल देंगे। और वही ताले फॉर्म है उस पर पड़े हैं और इसमें नए डाल दिए सीट के। अब खुल के चलेगा काला इसमें प्लास्टिक है। और जो यू पाइप था वो उस पर डाल देंगे, लगा देंगे। और जो इस पर है इस पर दूसरा लगा देंगे। लो भाई टंकी चढ़ा दी और जो नए टायर थे वो इसमें डाल दिए 16 के और उसमें आ जाएंगे 700 नंबर। टंकी फिट कर दी, सारा काम फारिग। अब देखते इसी थोड़ी ट्राई लेगा ना, देखते या तो अभी या सुबह। अब लुक चेक करो इसकी देखो।